अगर आप लोग एरोप्लेन मोड में इंटरनेट चलाना चाहते हैं तो इसका सीक्रेट ट्रिक बताता हूँ। बेसिकली आप लोग एरोप्लेन मोड लगाते हो, अगर ज्यादा कॉल किसी का आता है तो उसको आप लोग एरोप्लेन मोड लगा के आप उसको दिखाना चाहते हो कि आपका नेटवर्क नहीं है, तो आप लोग इजीली कर सकते हो ये चीज। कैसे? आपको सिंपल से ऊपर जाना है, आपको एरोप्लेन मोड ओपन कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है डायलर में, और यहाँ पे आपको ये चीज टाइप कर देना। इसके बाद क्लिक कर देना नीचे मोबाइल रेडियो पावर, इसको ऑन कर देना और आपका इंटरनेट एरोप्लेन मोड में भी चलने लगेगा। अगर नहीं चलता है तो आप लोग एक बार रिस्टार्ट कर देना फोन को, उसके बाद चलने लगेगा। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना।